नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज मेरे पास है DD फ्री डिस्क का बॉक्स। तो फ्रेंड्स, इसकी प्रॉब्लम जो है साउंड की है। तो साउंड के ऊपर मैंने पहले भी काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन अब जो ये नई वीडियो मेरी है, क्योंकि जो हमारे पहले DD फ्री डिस्क के कार्ड थे तो फ्रेंड्स वो बदल के आ गए हैं। तो आपको देख सकते हैं जो हमारा जो बड़ा प्रोसेस है अब छोटा है, और काफ़ी सामान चेंज हुआ फ्रेंड्स। पहले से जो बड़ा सामान था वो काफ़ी छोटा हो गया है। चलिए मैं आपको बड़ा दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। ये हमारे पास 14-15 का मॉडल होगा फ्रेंड्स। चलिए मैं दिखा देता हूँ कब का मॉडल है ये। तो फ्रेंड्स, ये 2017 का मॉडल है। तो आप देख सकते हैं इसमें चिप बड़ी लगी है, और जो मेमोरी है फ्रेंड्स, प्रोसेस भी बड़ा है इसका। तो उसके मुकाबले तो काफ़ी बड़ा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसको, और इसमें बहुत फ़र्क है। तो दोस्तों, प्रॉब्लम आती है साउंड की। जो इसके ऊपर तो फ्रेंड्स जो पुराना है, जो बढ़िया है, इसी के ऊपर काफ़ी मैंने वीडियो बनाई है साउंड के, आप देख सकते हैं वहाँ पर। और जो छोटा है फ्रेंड्स, उसमें वीडियो अभी स्टार्टिंग है मेरी। तो चलिए इसमें साउंड की प्रॉब्लम है, चेक करा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये चला हुआ है, और मैं जो टीवी को ऑन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं टीवी को जो ऑन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने टीवी की आवाज़ फुल कर रखी है। आप टीवी की आवाज़ को देख सकते हैं, और मैंने इसकी आवाज़ जो है फुल कर रखी है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, चलिए मैं इसकी आवाज़ भी आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसकी आवाज़ भी देख सकते हैं, मैंने फुल कर रखी है। तो अब भी हमारी साउंड जो है नहीं आ रही है। तो चलिए एक बार जो है इसके लीड को बदल के दिखा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, अभी कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। तो फ्रेंड्स, आप हमारी केबल देख सकते हैं। चलिए मैं आपको केबल भी दिखा देता हूँ हमारी कहाँ से कहाँ तक गई है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी केबल है, और ये आपके सामने है जो कुछ भी है। तो हमारे जो साउंड नहीं आ रहा है, सिर्फ ऐसे कर रहा है। तो फ्रेंड्स, इसकी मैं आपको बता देता हूँ साउंड की प्रॉब्लम आती कहाँ से है। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास DD फ्री डिस्क का जो कार्ड है, तो इसमें साउंड की प्रॉब्लम फ्रेंड्स, या तो आप, तो चलिए, ये तो आप जो यहाँ पर ये डाइवर्ट गया है फ्रेंड्स, ये डाइवर्ट जो फर्स्ट का आप देख रहे हैं, फर्स्ट का जो डाइवर्ट है। चलिए मैं आप थोड़ा और गौर से करता हूँ। ये फर्स्ट का जो डाइवर्ट है, और ये यहाँ पे ये साउंड का, या जो यहाँ पर दिया हुआ फ्रेंड्स, ये साउंड का ही बारे में ही है। तो आप सबसे पहले फ्रेंड्स आप अपनी IC चेक करके देखिए, और 100% फ्रेंड्स ये जो फॉल्ट आया हुआ है, ये IC चेंज करने से ही चला जाएगा। तो चलिए मैं इस IC को चेंज कर लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ ये जो हमारा कार्ड है कब का है फ्रेंड्स। तो ये 2017 का कार्ड है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो IC तो फ्रेंड्स मिलती नहीं है, तो लेकिन हम जो हमारे पास काफ़ी पुराने कार्ड पड़े हैं, उनमें से निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, इसमें से निकाल लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं इसमें से निकाल ले सकता हूँ, क्योंकि मैंने काफ़ी इसमें से IC वगैरह पहले भी निकाला हुआ, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इसको ही SMD के पास ले जाता हूँ और उतार लेता हूँ। तो दोस्तों, चलिए मैं उतार लेता हूँ इसका जो यहाँ से IC उतारनी है फ्रेंड्स, ये उतार लेता हूँ और आपको बताऊँगा फिर कि हमारी जो साउंड की प्रॉब्लम है वो कैसे दूर होगी।
दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो आईसी चेंज की है फ्रेंड्स, वो आपके सामने ये है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए मैं थोड़ी तिरछी है उसको जो है सीधी कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने आईसी जो है कौन सी फ्रेंड्स, मैंने इस आईसी को जो है चेंज कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आईसी लगी थी। चलिए मैं अपनी बॉक्स के पास चलता हूँ। तो दोस्तों एक जंपर और लगाना है आपने। चलिए मैं बता देता हूँ आपको कहाँ से कहाँ तक का लगाना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो हमारा साउंड का है इस पे लगा लीजिए ऑडियो पे। और फ्रेंड्स दूसरा जो जंपर लगाना है आपने वो लगाना है जो आईसी का जहाँ पर लेफ्ट राइट दिया फ्रेंड्स दो। चलिए मैं बता देता हूँ आपको कहाँ पे लगाना है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे से एक जंपर लिया है यहाँ से आईसी बदलने के बाद, और जो दूसरा जंपर मैं लगा रहा हूँ फ्रेंड्स वो यहाँ पे, चलिए मैं दिखा देता हूँ, पहले लगा देता हूँ फिर आपको बता दूँगा। तो फ्रेंड्स चलिए कार्ड को नज़दीक से दिखा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स जो मैंने दूसरा जंपर लगाया है फ्रेंड्स, एक आईसी बदलने के बाद मैंने एक जंपर लगाया है। तो वो जो फ्रेंड्स आईसी का जो इस साइड का जो फ्रेंड्स लेफ़्ट साइड का हिस्सा है इस पे लगाया कोने पे, एक कोने पे। आप चलिए फिर जो नज़दीक से नज़दीक दिखा देता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लगा है यहाँ पे। तो चलिए अब उसके बाद में अपनी जो कार्ड है इसको चेक करा देता हूँ आपको। और तेल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी साउंड जो है आ चुकी है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करें फ्रेंड्स। तो चलिए एक बार फिर से मैं आपको जो है जंपर दिखा देता हूँ मैंने कहाँ से कहाँ लगाए हैं, और जितना नज़दीक हो सके दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ नज़दीक से नज़दीक। तो दोस्तों आपको नज़र आ गए होंगे मैंने जंपर कहाँ से कहाँ लगाया है। फिर भी अगर नहीं समझ में आया फ्रेंड्स तो आईसी का जो हमारा ये दे रखा है दूसरे नंबर पे फ्रेंड्स, ये दूसरे नंबर पे दे रखा है, तो इस पर आपने जो जंपर मारना है यहाँ से यहाँ तक का। अगर आपकी आईसी ठीक है तो फ्रेंड्स ये सिर्फ जंपर मारना है। तो थैंक्स फॉर